राम राज्य केवे बनेगा राम राज तो देखो राम का तो नाम है राज तो मुझे चाहिए अपना अब ना राम का राज्य अगर मैं नहीं राम का इस्तेमाल करता मुझ पर विश्वास कौन करेगा वो तो एक वो कहते हैं एक लड्डू दिया है लालच दिया बड़ा राम राज देंगे हम और जो रामराज हम हमने सुना है इनका राम तो फिर रामराज से तो किसी को जो लिखा हुआ है हमें बताया गया है उस राज से तो किसी को इतना ही नहीं उतना ठीक है लेकिन करे कौन वो करना तो बने अपना राज है अपनी मर्जी राम का नाम ले लिया राम तो वो तो रात को सोता नहीं था घर में वो तो सब गरीब के देखता था कोई मेरी प्रजा में कोई दुखी तो नहीं आइए सड़कों में बैठे हैं अब देख लो कितने आदमी राम पैरा देता है जनता का अब जनता पैरा देती है उस राम के एजेंट का जो राम की जगह राज कर रहा है कितने बुदुक खड़े हैं क्योंकि उसे किस अगर वो राम है राम का ही नुमाइंदा है तो उसे का अपनी प्रजा से खतरा क्यों है सवाल तो ये है तो फिर राम के नाम पे जो सरकार आई हो वो किसानों की समस्या का हल क्यों नहीं कर पाती इतनी देर से बात से। यह है वो तो फ्रॉड है ये तो वही तो बात है ना जो राम है वो तो हमें बताया नहीं वो तो कबीर बताते हैं घट राम बोले राम सब के अंदर है के अंदर है राम तो वो तो कभी ना पैदा होता है ना मरता है जो इनका राम है वो तो पैदा भी है मरा भी है उसका बाप भी था माँ भी थी जब राम ही मैंने डुप्लीकेट बना लिया धर्म ही डुप्लीकेट खड़ा कर लिया तो मैंने डुप्लीकेट क्यों क्यों आखिर क्यों किया अपने फायदे के लिए अपने स्वार्थ के लिए किया है बस फ्रॉड किया है कर लिया राम तो गुरबाणी है जी वो राम और है वो कबीर ने कहा सबसे सब राम बोले, रामा बोले राम बिना को बोले रे पंडित को कहा अगर बोलता नहीं राम नहीं अंदर बोलता तो बता कौन बोलता है सबके अंदर जवाब कोई नहीं दिया उस बात का जवाब नहीं देते राम फिर वो ही था का बेटा और वो कहते भी हैं संत कि चार राम हैं एक राम का बेटा वो आंख से दिखाई नहीं देता तथ्यूप है एक राम घटक दशरथ का, का बेटा एक राम दशरथ का बेटा एक राम सबू से न्यारा एक राम का सगल पथारा एक राम सब तो चार हो गए राम तो तीन तो हैं असली एक है उनमें नकली जो सगल पथारा है वो भी उसी राम का है घाट घाट में लेटा वो भी वही राम है का बेटा वो भी वही राम है ये दशरथ का जो बेटा है ये डुप्लीकेट है ऐसे राम तो बहुत हैं, राम से पहले परशुराम है उसके नाम भी राम लगा है परशुराम वो राम कौन था राम के दो लड़के हैं लव और कुछ वो राम को जीत लेते हैं राम तो रावण को जीतता है ना वो इनको चारे भैयाओं की जीत लेते हैं उनकी पूजा नहीं होती राम की होती है क्यों क्यों क्योंकि दसम मानते हैं वो हम उनकी और हैं लव कुछ की जैसे गुरु नानक से हमारा रिश्ता है सिखों का गुरु नानक के लड़कों से कोई रिश्ता नहीं है हमारा उनका वो वेदी नहीं है वेदी गुरद है वो कालू मेहता है भेदी नहीं है श्रीचंद भेदी बेदी नहीं है मेहता है विचारधारा अलग है क्योंकि जिन्हें वेद पठे उसे वेदी कहा, है। कहा है। जिनकी विचारधारा बदली है वो वेदी हैं आत्मा का रिष्ट, ये रिश्ता है धर्म का रिलेशन का कोई मतलब ही नहीं है धर्म में ऐसे गुरु नानक ने अपने रिलेशन में नहीं किया हाँ प्रॉपर्टी गई है ब्लड रिलेशन में जो प्रॉपर्टी थी बाहर वो ब्लड रिलेशन में गई है माया जो आत्मक रिश्ता है वो लेने से लेना कहता मैं नानक हूँ कुछ आगे को अमरदास कहता मैं नानक हूँ अमरदास के लड़कों से हमारा कोई रिश्ता नहीं अमरदास से है अंगद के लड़कों से अगर रिश्ता होता तो अंगद के लड़के जाके गुरु रामदास के लात क्यों मारते वो तो नफरत करते हैं इस विचारधारा को लेकिन हमने उनके घर पे गुरुद्वारे बना रखे है ना हैं जाके इसका मतलब अमरदास को से हमारा कोई रिश्ता नहीं जो इतने बड़े हमारे गुरु के लात मारता है उसके घर पे जाके हम आज नतमस्तक होते हैं कौन कहता है हम सिख हैं हमारी दुकान चलती है वहां सर पा सिक्खी नहीं है तो कौन सा राम का मंदिर अयोध्या में बन रहा है जिसके लिए इतना पैसा इकट्ठा हो रहा है आजकल वो तो इनकी वो ही बात है राम का मंदिर राम में मुझे ये बताओ कौन सी खासियत जिस के लिए उसकी पूजा हो मुझे तो ऐसा कोई गुण दिखाई देता नहीं पूजा होती है किसी भगवान देवते की जिस आदमी ने अपनी औरत को जब वो वहां से लाए इतना मतलब लड़ाई के बाद जितने आदमी मर गए कितने लंका में उसका अग्नि परीक्षा कर ली कि तब तुझे लेके जाएंगे एक आदमी कहने से उसे घर्षण कर दिया पर वो तो प्रजा का जब हो रघुकुल रीति सदा चली आई प्राण जाए पर वचन कहां न जाई वचन कहाँ गया कहते हैं कि बाहें जिन्हें की पकड़िए सिर दीजिए बाहें न छोड़िए तेग बहादुर बोले धर पिये धर्म न छोड़िए वो कहाँ गया उसे हम नहीं मानते वो मर्यादा पुरुषोत्तम है धर्म में मर्यादा के लिए कोई जगह नहीं असली धर्म में रहता है हमें हमारे पास रहत प्यारी मुझको सिख प्यारा ना है मर्यादा वो मर्यादा पुरुषोत्तम है उस सिमृत शास्त्र बोल आया है वेद का ज्ञाता रावण वध किया है उसने लेकिन इनको सूट आता है वो कौन सा गुण है हालांकि हम मानते हैं हमारा पूर्वज है वो हम उसकी संतान की आगे संतान हैं लेकिन हमें दिखाई नहीं देता उसमें कोई को। फिर व्यक्ति पूजा हम क्यों करें व्यक्ति पूजा तो हम है नहीं हम गुरु नानक की कही हुई बात को मानते हैं गुरु नानक को नहीं मानते उसकी मूर्ति को नहीं मानते मूर्ति पूजा नहीं करते हमारे अलाउड नहीं है मूर्ति पूजा ना मुसलमानों की मूर्ति पूजा बाबा जी साढ़े कामे वापस जो आप गल करिए उ भी धर्म तो का ही हाल है यही है यही होगा जितना पंजाब में खून खराबा सिखों का किया है सब इतिहास है क्यों किया कि कभी ये धर्म हावी ना हो जाए दूसरे धर्म खत्म हो जाएंगे जब भी ये धर्म पैदा होता है जब भी विवेक आंख खोलता है तो सब मूर्ति नष्ट हो जाती है सब फिर असली धर्म प्रकट होता है सब धर्म खत्म हो जाते हैं लुप्त हो जाते हैं इस धर्म से सबको खतरा है राजा को भी खतरा है जो अपना राज कायम अपनी सत्ता अपनी मर्जी का राज कायम करना चाहता है शरीर के खुदा बनना चाहता है उसे सबसे बड़ा खतरा है जनता की सेवा करना राजा का धर्म है करता कौन है सेवा करता कोई कह, कहते हैं कुछ करते हैं कुछ ਕਥਨੀ ਔਰ ਕਰਨੇ ਮੇ ਜੋ ਅੰਤਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਆਦਮੀ ਕੇ ਉਹ ਧਰਮ ਆਦਮੀ ਹੁੰਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਤੁ ਲੱਖਾਂ ਦੇ ਸੰਗਤ ਬੈਠੀ ਹੈ ਸ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਛੋਟੀਆਂ ਨੇ ਮੰਗਾ ਕੀ ਕਰਨ ਕਿਸਾਨ ਕੀ ਧਰਮ ਦੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਨਾਲ ਕੀ ਕਰਨ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੁਝ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲੇ ਦੇਖੋ ਇਕਤਾ ਜੋ ਹੈ ਧਰਮ ਕਾ ਕਾਮ ਹੈ ਇਕਤਾ ਕਰਵਾਣਾ तो गुरु नानक कहते हैं या युग में एक के को आया मैं क्यों आया हूँ इस युग में क्यों पैदा हुआ हूँ मुझे सब धर्मों की एकता करवानी है मुसलमान लोग गए एकता के लिए हिंदू ही थे दो ही धर्म थे एकता हुई लेकिन उन्हें न हिंदुओं को न मुसलमानों को पसंद नहीं आई दोनों दुश्मन हुए नौवें पातशाह जिन जंजु के बारे लिए बलिदान देते हैं उस वही जंजू जंजूत अलकथारी दसम पातशाह के दुश्मन बनते हैं कितने साल बाद देख लो चाह तीस बीस साल भी नहीं हुए कुछ में जब से दुश्मनी शुरू कर दी कि हमारा तो धर्म बचाया था उसकी दुश्मनी करते हैं क्यों वो पत्थर पूजा के खिलाफ है असली धर्म का प्रचार करता है वो उन्हें बर्दाश्त नहीं ये बर्दाश्त किसे है ये धर्म सब बातें हैं मुझे पता है जीपीसी का जिस तरह से मैंने वहाँ लेख लिखे हैं मेरे वो बंद किए जब उन्हें पता लग गया लेख सब पता है मान रखा है उन्होंने 2018 में और में दो दफा कि गलत प्रचार हमसे हो गया लेकिन ठीक करने को फिर तैयार नहीं एच जी पी सी पढ़ा है देख लो और ये पब्लिक जो है अगर गुरु वाली होती तो ये उनके जुम्मे क्यों नहीं हुई कि जब तुम बोलते हो गलत है गलत क्यों हुआ तो ये भोग रहे हैं गुरु छोड़ रखा है इन्होंने सिखों ने अब ख्वार हो गए ना अगर गुरु की तरफ आ जाएंगे ना पब्लिक धर्म की तरफ आ जाएगी तो मसला तो दो मिनट में हल हो जाएगा एकता में है सब शक्ति इनको थोड़े-थोड़े लाले दे के फाड़ लेते हैं कमजोरी हम में है अपनी कमजोरी को हमें समझना होगा जब हम वोट करते हैं एक दफा वोट तुम ईमानदारी से इकट्ठे होकर देख लो बस 5 साल में खत्म हो जाएगा का तो उस हिसाब से तो किसान आंदोलन लोगों को जोड़ रहा है तो जोड़ रहा है बहुत बड़ी धार किसान आंदोलन नहीं जोड़ रहा परमेश्वर जोड़ रहा है जुल्म का हद हो गई वो तो उनकी बुद्धि खराब कर दी विनाश में विपरीत बुद्धि उनकी बुद्धि इतनी हो गई इतना उन्हें कॉन्फिडेंस हो गया इन लोगों को तो बेईमान है जो मन कर ये तो वोट दे ही देते हैं ओवर कॉन्फिडेंस है उनको इन्होंने सब देख लिए देखो तजर्बा आदमी को अकल देता है तजर्बे से अकल आती है नुकसान से अकल जो आती है वो काम की होती है नुकसान हुआ है किसानी का अकल आई है सबको ही अकल आई है ज्ञान हो गया सियासतदानों को संत इन्होंने देख लिए कोई आया संत इनके कोई नहीं आया सब देख लिए ना बस संत भी देख लिए धर्म आदमी भी देख लिए और सियासतान भी देख लिए अब तो बारी है ईमानदारों की धर्म असली धर्म का अब नंबर आया है जब नकली धर्म को लोग टेस्ट देख लेते हैं हर प्रकार का नकली धर्म का टेस्ट कर लेते हैं तो असली धर्म बोलता है उतनी देर वो बोलता ही नहीं उसे पता है कब बोलना कब नहीं बोलना दरअसल वो नहीं बोलता वो बुलाया बोलता है नानक तो वो बुलाता ही नहीं वो उसे ज्ञान देता ही नहीं उतनी देर ये चाबी तो कित कहीं और है कौन बोल देगा ये बातें मैं कहाँ से लेके आया जो कोई जानता ही नहीं पर जहाँ से आती हैं वहीं चाबी है उसे वक्त का पता है उसे टाइम का पता है सब पता है उसे उसे सब फिट करके रखे हैं जैसे आप लोग फौजी हो तुम्हारे आप बड़े अफसर हो तुम्हें पता है फला जगह में क्या चाहिए फला पहले फिट करके रखते हो दुश्मन का भी पता है आपको तो जो ये नकली धर्म है असली धर्म के दुश्मन है वो असली धर्म का मालिक कौन है वो आप है बस वो जहाँ आप है खुद ही और खुदा का बैर है दुश्मनी है खुद गर्जे हैं लोग हंकारी हैं जब हंकार की हद हो जाती है फिर वो अपनी चाबी फेर देता है उसे क्या है किसी के अंदर फेर दे तुम्हारे भी अंदर फेर रही है तुम्हें ना पता हो सबके फेर रही है परेशान जब ही हैं हम परेशान हैं क्यों हैं हम दुखी हैं क्यों हैं क्यों हम संत हैं हमें नहीं पता हम शांत हैं हमारे अंदर शांति है गुरबाणी क्या कह रहे संतन दुख पाए ते दुखी जब संतन सोचते हैं संत लोग सोचते हैं भले आदमी सोचते हैं कि भगवान को अब कुछ करना चाहिए अब तो बहुत जनता दुखी है तो फिर वो कर देता है चा लगा देता है बस। तो फिर बड़ी संभावना है इस इकट्ठ में पूरी क्लियर है कुछ संभावना क्या है ये दीवार पे लिखा हुआ है इसे कोई रोक ही नहीं सकता अब देखो जो धर्म दुश्मन थी जिनकी मुसलमानों की और दूसरे हिंदुओं की आपस में एक होने जा रहे हैं कौन कर रहा है अच्छे आदमी जो हैं उन्होंने जन्म अब लिया है रिजर्व फौज नहीं होती आपकी बैठी छोड़ियों में घोड़ाबाद नहीं होता जरूरत पड़ने पे लेके जाते हो वहां मैदान में अब जरूरत पड़ी है मैदान में ले आया वो पहले भी लेके आया था थोड़ा थोड़ा देखा था गुरु नानक आया कबीर आया कौनी आया ध्रुव आया प्रहलाद आया इतिहास बनाया कुछ अब हाउस ने अपनी फुल पूरी फोर्स झोंक दी आप लोगों को पता हो या ना हो लेकिन आपका जन्म क्यों हुआ है कैसे हुआ शायद आपको पता हो जाएगा थोड़ी देर में क्यों हुआ है पता ही है कि हमारी ये ड्यूटी है हमने करनी है जिन्होंने खोपरी उतरवा दी अपनी उनकी ड्यूटी थी जब पता लग जाए मेरी ड्यूटी है ये तो फिर आदमी के लिए सब दुनिया मामूली बात हो जाती है कुछ भी नहीं रहता ये चीज एक सपना है संसार साहब वो जो चीज उसे मिलती है जिसका नाम अब साहब जाते हैं अब जो उनका नाम है और जब तक रहेगा बड़े से बड़े राजा होके जाए कौन बूझता है ये बदनाम ही लेके जाएंगे उनका नाम हमेशा रोशन रहेगा तो यही जाता आदमी मेरा नाम रहे हर कोई जाता मेरा नाम रहे तो नाम यश जो है यश का नाम ही लंबी उम्र है 50% मतलब ही नहीं है। ये बाबा जीरा इस सागर मंथन हो रहा है। जेड़े 5 ਤੱਕ 10% ਕਹਿ ਰਹੇ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰਾ ਸਿਸਟਮ ਕੰਮ ਕਰਤਾ ਹੈ ਇਹ। ਉਹ ਬਾਕੀ 90% ਜੋ ਗਰੀਬ ਸਧਾਰਨ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਕੋ ਉਮੀਦ ਹੈ ਇਸ ਕੇ ਉਪਰ ਕਿ ਤੇ ਕੋ ਹੋਏਗਾ ਦਾ ਕੋ ਨਤੀਜਾ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਸਾਰੇ ਸਭ ਜਾਣਤੇ ਹਨ। पाँच परसेंट क्या है दस परसेंट क्या है अभी तो पता ही नहीं था उन्हें पता है हमारी शक्ति क्या है छोटे आदमी को आज तक उन्हें पता ही नहीं था कितने परसेंट है हम जब उनकी शक्ति अपनी का पता लग गया ये पाँच परसेंट है सबका हौसला इतना हो जाता कि हम तो इन्हें ही दबा लेंगे क्या लड़ने की जरूरत ही नहीं वह तो पर्ची का बोर्ड का है hmm. पर्ची डालनी है और क्या करना है जरूरत ही नहीं है हमें अवेयरनेस फैलाने की जरूरत है कि दो साल को इलेक्शन आया तीन साल को पर्ची से बदल देंगे सब कुछ बस खत्म कुछ भी नुकसान करने की जरूरत नहीं ये देश हमारा है ये प्रॉपर्टी हमारी है उनकी नहीं जो पाँच परसेंट वाले हैं बिल्कुल अपना नुकसान नहीं करना बिल्कुल तैश में नहीं आना हमारा सब कुछ हमने बनाया हमारे टैक्स से सब तो कुछ हुआ है उन्होंने क्या किया अब होश की जरूरत है जोश की जरूरत नहीं है अकल की जरूरत है अकल से काम लेने की जरूरत है वक्त आ गया अकल से काम लो अब जब अकल पे अकल के ऊपर ही राज करती है ना कम अकल राज करती है तो शांति पैदा होती है। अकलमंद तो देखते रहते बुद्धिमान तो देखते रहते हैं वो सबर होता है उनमें उनमें अब भी सबर है उनका सबर अब भी नहीं टूटेगा वो कुछ नहीं चाहते सिर्फ ये चाहते हैं कि ये जो खुदा के बंदे हैं भगवान का जीव हैं सब हमारे हमारे ही हैं हम इनके हैं ये हमारे हैं इनको जो दुख है उनसे देखा नहीं जाता और कुछ भी नहीं उन्हें ये दुख यही दुख भगवान का वो भगवान वो तो फरिश्ते हैं आदमी नहीं है वो ही सुपर ह्यूमन है उन्हें ही मैं सुपर ह्यूमन ह्यूमन कह रहा हूँ जिनको ये देख के दुख होता है ना भगवान को भी दुख होता है उनको भी दुख होता है तो वही तो फरिश्ते हैं और, और फरिश्ते कौन होते हैं जो दुख देने वाले हैं वो राक्षस है बस दो और भी बात है अब लड़ाई अकल की चलेगी अकल जो है धार्मिक आदमियों पे समझदार आदमियों पे ईमानदार आदमियों के पास असली अकल होती है दूसरे तो बुद्धिहीन है जो आदमी बेईमानी करेगा बुद्धिहीन होता है भले अपने आप को कितना चालाक मानता हो उल्टे काम करेगा मैंने रामपुर में भी कहा था कि जो अपनी बुद्धि है हमारी जिसपे हमें गुमान है वही हमारी दुश्मन है विचार के देखो वो ही बुद्धि हमारी हमें नहीं मानने देती धर्म ग्रंथों को वही हमारा विनाश कराती है हमें इस बात का पता है इसलिए हमने अपनी बुद्धि त्याग के गुरु की मत ले ली बस यही मंत्र है हमारा यही मंत्र इस मंत्र को लेके चलना है इस मंत्र का प्रचार कर दो मान लेंगे सब के गुरु तुम्हारे साथ है भगवान तुम्हारे साथ है तुम सबर रखो पर तेज में ना हो तयश में अगर आएंगे तो उनको फायदा होगा एक साखी मैं सुनाता हूँ अब विष्णु भगवान की साखी है इन्होंने सुनाई है इन्होंने लिखी है कि एक आदमी है जावर है कोई एक गरीब है बैठा ਉਸੇ ਨੇ ਗਾੜੀ ਦੀ ਉਹ ਚਾਰ ਕਰੀ ਵਾ ਚੁਪ ਹੋ ਗਿਆ ਜਿਵੇਂ ہمارے ਪਹਿਲੇ تھے ਚਾਰ ਵਰਣ تھے ਉਹਨੇ ਗਾੜੀ ਦਿੱਤੇ ਇਥੇ ਦੋ ਦਿਨ ਚਾਰ ਦਿਨ 6 ਦਿਨ 10 ਦਿਨ ਅਪਾਰਵਤੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਕੇ ਪਾਸ ਕਿ ਆਪ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇਹ ਜ਼ੁਲਮ ਹੋ ਰਹਾ ਹੈ तुम्हें गुस्सा ही नहीं आता वो कहते हैं ठहर जाओ रुक जाओ अभी इसके अंदर भी कुल कुलगुनाहट हो रही है तो बा ऊपर से देख रही है मैं उसे भी अंदर देख रहा हूँ अंदर ही अंदर को गुस्सा कर रहा है वो प्रकट नहीं कर रहा गुस्से को जब ननानवे उसने गाड़ी दे दी तो वो खड़ा हो गया उसने भी एक दे दी शिव जी उठा कहते है शिवजी ने उठा तरसूल तो उठाया कि अगर सौ गाड़ी पूरी हो गई अरे वो चुप रहा तो फिर मैं मरूंगा अब उसने जब गाड़ी बराबर दे दी बैठ गया क्या बात क्या बराबर हो गया अब दोनों ये हमने इससे शिक्षा लेनी है अगर बुराई हम भी करें अगर तेज हमें भी आ गया तो हम अरुण में अंतर समाप्त हो जाता म पो को जुल्म का बेनिफिट मिलता है अगर आप उसे सजा दे दें उसका जुल्म कम हो जाता है सजा नहीं देनी उसे कर दो जितना ज़्यादा जुल्म करेगा हम सफर रखेंगे जल्दी घड़ा भर जाएगा ये भी एक मंत्र है कुछ मंत्र हैं हमें बताने होंगे समझाने होंगे बस जल्दी हो जाएगा काम